हे गाइस, दिस संदीप सिंह। आप ये सोच रहे होंगे कि भाई ये मैं टायर क्यों दिखा रहा हूँ हार्ले का। तो भाई ये जो ब्रेक पैड्स लगे हुए हैं इसमें जब भी मैं ब्रेक लगाता हूँ आगे पीछे दोनों के, तो चूँ चूँ आवाज़ करते हैं। आपके पास भी अगर डिस्क ब्रेक वाली गाड़ी है, जैसे कि ये पल्सर NS खड़ी हुई है, इसमें भी डिस्क ब्रेक है, और अगर ब्रेक लगाने पर आवाज़ आती है चूँ चूँ करके या फिर घिसने की कुछ आवाज़ आती है, तो मैं बताता हूँ कैसे सही करेंगे। तो चलिए हम इसे खोल लेते हैं। तो ये हम ब्रेक पैड्स खोल रहे हैं। इसमें उस साइड एलन की बोल्ट लगा हुआ है, तो हमें खोलना पड़ेगा। ये वाला निकल जाएगा, ये आप देख रहे हैं, ये बोल्ट लगा हुआ। पल्सर में थोड़ा अलग तरह का होता है। पल्सर में देखिए पिन होती है, ये पिन नीचे आ जाती है ऐसे, ठीक है, और ये उधर खिसक के ब्रेक पैड्स बाहर आ जाते हैं। पर हर गाड़ी का अलग रहता है, तो आपकी गाड़ी का जैसा जो है आप उस हिसाब से करिए। तो हम पैड्स खोल लेते, फिर आपको बताते क्या करना है। ज़्यादा मैं समय आपका लूँगा नहीं। देखिए ब्रेक पैड ऐसे ही निकल जाएंगे, आपको ज़्यादा कुछ ये सब खोलने की ज़रूरत नहीं है। पूरा ऐसे ही निकल जाएंगे, बाहर आ जाएंगे सिर्फ एक नट से। तो ये जो है ब्रेक पैड्स, अब इनमें क्या छोटे छोटे कंकड़ है ना, बैठ जाते हैं अंदर। गाड़ी चलती रहती है, ब्रेक लगाते कंकड़ बैठ जाते हैं, तो हम इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे और वापस लगा देंगे। तो इतने में हमारे ब्रेक शू की जो होगी, ब्रेक पैड्स की आवाज़ वो ख़त्म हो जाएगी। मैं बताता हूँ आपको कैसे साफ़ करना है। एक बात ध्यान रखिए, जब आपके ब्रेक पैड्स बाहर निकले हो ना, तो आप जो फ्रंट वाला ब्रेक होता है ना, जैसे फ्रंट या बैक जो भी आपने जहाँ के भी निकाले हो, तो वो दबाए नहीं उस समय, क्योंकि फिर वो जो उसके पिस्टन कैलिपर्स होते हैं इसके अंदर, वो पिस्टन अंदर चले जाते हैं, फिर आपको बहुत मुश्किल आएगी ब्रेक पैड्स वापस लगाने में। जैसे निकालें बिना छेड़छाड़ करे वैसे ही वापस आप लगा दीजिएगा। देखिए हमारे ब्रेक पैड्स जो हैं, इसे हम, ये सैंड पेपर है हमारे पास, रेगमाल भी बोला जाता है, तो इससे हम अच्छे से घिस लेंगे, इसे साफ़ कर लेंगे बराबर एकदम। देखिए मैं आपको करके बताता हूँ। ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से साफ़ होगा। इनका ये ब्लैक पार्ट निकल रहा है बाहर, ये देख सकते हैं आप। और जिन्हें ऐसे ही हर तरफ से बराबर से साफ़ कर लेंगे। ऐसा नहीं एक साइड से आप ज़्यादा घिस दें, जो रेगमाल से घिसा जाता है। ये हो गए साफ़। अब इन्हें हम वापस फिट कर देंगे जैसे निकाले थे। रखें आप अच्छे से इन्हें बैठा लें प्रॉपर एकदम। पीछे एक यहाँ पे एक मतलब स्लॉट होता है जिसमें बैठ जाते हैं, अच्छे से परफेक्टली बैठ जाए, और यहाँ पे ये जो इसका होल है ये परफेक्टली मिल जाए। तो हम उधर से नट लगा देंगे इसका, जो एलंकी वाला बोल्ट हमने खोला था। सब गाड़ी में अलग अलग तरीके होता है, किसी में लंबा सा एक डंडा टाइप का होता है, ये हम लगा लेते हैं। मैं लगा के आपको बताता हूँ। फिर हमारा बोल्ट फंस चुका है, बस उसे हम टाइट कर रहे हैं। देखिए आप एलंकी से अच्छे से टाइट कर देंगे तो परफेक्टली हो जाएगा। लोगों ने देखा कितनी छोटी सी प्रॉब्लम थी और कितनी आसानी से सॉल्व हुई, कोई पैसा नहीं लगा, कुछ भी नहीं। तो ये आप घर पे भी कर सकते हैं। और अब एकदम चू चू की आवाज़ एकदम ही बंद हो जाएगी। ऐसा फिर आने लगे 1-2 महीने बाद, तो आप प्रॉपरली उसे वॉश भी करवा लें, वॉशिंग के टाइम वहाँ पानी पड़वा लें प्रेशर से, और इसी तरह खोल के आप साफ़ भी कर सकते हैं। कोई भी गाड़ी में कर सकते हैं, सब गाड़ी का थोड़ा सा अलग अलग होता है कैलिपर जो होता है। बाकी और मिलेंगे हम बेहतर कंटेंट के साथ अगले वीडियो में, और टिप्स मैं आपको दूंगा छोटी छोटी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरा चैनल। ठीक है गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।